फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल नॉलेज ऑफ मेडिसिन में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं सूखी खांसी के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली बहुत ही बेहतरीन कफ सिरप कोडिस्टर के बारे में। हम जानेंगे कि कोडिस्टर सिरप क्या है, क्या क्या इसके यूजेज हैं, कोडिस्टर सिरप के अलावा किस किस ब्रांड नेम से आपको मार्केट में मिल जाती हैं, क्या इसके यूजेज हैं, एवं साथ ही साथ वीडियो के लास्ट में हम इनके साइड इफेक्ट्स के बारे में सीखेंगे एवं वह कौन से व्यक्ति है जिसे हम यह सिरप नहीं दे सकते। तो फ्रेंड्स, इन महत्वपूर्ण टॉपिक्स को पर हम आज सीखने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखें क्योंकि जो दवाओं की अधूरी जानकारी होती है वह काफ़ी घातक होती है। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। मैं हूं आपका दोस्त किशन और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल नॉलेज ऑफ मेडिसिन। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। कोडिस्टर सिरप आपका एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है। अगर हम इसके मूल कॉम्पोजिशन की बात करें तो उसमें आपका क्लोरोफेनेरामिन 4 मिलीग्राम पर 5 ml एवं कोडिन 10 मिलीग्राम पर 5 ml की स्ट्रेंथ में आती है। इसका ज़्यादातर प्रयोग आपको सूखी खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है। अगर हम इन दोनों फॉर्मेट कंपोजिशन जैसे कि क्लोरोफेनामिन और कोडीन के कंपोजिशन में अगर हम ब्रांड नेम्स की बात करें तो उसमें आपको MCodexSyrup, CodisterSyrup, CodexSyrup, कोडोकफ एवं CodinerSyrup हैं। तो ये इनके कुछ पॉपुलर ब्रांड्स हैं, बट हो सकता है आपके एरिया में इन ब्रांड्स के अलावा किसी और ब्रांड नेम से मिलती हो, क्योंकि जो दवाइयों का ब्रांड नेम होता है वह एरिया और डॉक्टर्स के अकॉर्डिंग अलग अलग होते हैं, बट जो दवा का मूल कंपोजिशन होगा वह आपको क्लोरोफेनेरामिन एवं कोडीन ही होगा। अब हम वीडियो में जान लेते हैं दोस्तों इसके यूजेज के बारे में विस्तार से। तो यदि कोई व्यक्ति जिनको सूखी खांसी हो रही है, मतलब उसको खांसी तो हो रही हो बट खांसी के साथ बलगम ना आ रहा हो, तो उसे ठीक करने के लिए आपको कोडिस्टर सिरप का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा यदि कोई व्यक्ति जिनको एलर्जी हो गया, जैसे कि आंखों में एलर्जी हो गया हो या फिर शरीर पे चकेते हो गए हो, तो उसे भी ठीक करने के लिए आपको कोडिस्टर सिरप का प्रयोग किया जाता है। अगर हम और इसकी यूजेज की बातें करते हैं दोस्तों, तो यदि कोई व्यक्ति जिनको नौजिया हो रही हो या फिर थ्रोट गले में इरिटेशन हो रहा हो या फिर किसी प्रकार का अगर एलर्जी हो गया हो, तो उसे ठीक करने के लिए आपको कोडिस्टर सिरप का प्रयोग किया जाता है और उसका काफ़ी बेटर रिजल्ट आपको देखने को मिलता है। अब हम वीडियो में जान लेते हैं दोस्तों इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में। अगर हम कोडिस्टर सिरप के कॉमन साइड इफेक्ट्स की बात करें तो इसमें आपको हेडेक हो सकता है, डिजीनेस का प्रॉब्लम हो सकता है, डायरिया हो सकता है, या फिर कई बार व्यक्ति को नींद भी आता है एवं नोजिया या वोमिटिंग हो सकती है। तो ये इनके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट्स है, बट हो सकता है इसके अलावा कोई अनवांटेड साइड इफेक्ट्स आपको देखने को मिले, तो आप फर्दर इस दवा का प्रयोग बंद करें एवं अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें ताकि वह दूसरी ट्रीटमेंट आपको दे सके। अब हम जान लेते हैं दोस्तों इसके डोज के बारे में। तो ये अगर यदि कोई व्यक्ति जिनको एलर्जी हो गया हो या फिर सूखी खांसी हो रही हो एडल्ट को, तो उसे हम 1 टीस्पून मतलब 1 चम्मच हम उसे दिन में एक बार प्रयोग में दे सकते हैं। उसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। तो हम वीडियो के लास्ट में यह सीख लेते हैं दोस्तों कि वह कौन से व्यक्ति है जिससे हम यह कोडिस्टर सिरप नहीं दे सकते। जैसा कि इसके मूल कंपोजिशन में आपको क्लोरोफेनामिन एवं कोडीन होता है, तो यदि कोई व्यक्ति जो कि क्लोरोफेनामिन एवं कोडीन से एलर्जिक रखता हो तो उसे हम यह सिरप नहीं दे सकते। साथ ही साथ यह शेड्यूल की एच की दवा होने के कारण केवल और केवल आपको डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे मिलता है। आप इसे ओवर द काउंटर प्रयोग में ना लें, नहीं तो आपको यह कुछ घातक दे सकता है। अगर यह प्रेग्नेंट वुमेन के लिए बिल्कुल सेफ नहीं है तो आप प्रेग्नेंट वुमेन के लिए इसका प्रयोग ना करें, नहीं तो यह बहुत ज़्यादा घातक हो सकता है। तो फ्रेंड्स, यह था संपूर्ण डिटेल्स आपको कोडिस्टर सिरप के बारे में। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एवं चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं हूँ आपका दोस्त किशन और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ।